हाय दोस्तों, बहुत सारे भाइयों के मैसेज आ रहे थे कि हम लोग स्विफ्ट गाड़ी में कैसे थेफ्ट लॉक एक्टिवेट करेंगे। तो मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि जिस भी भाई के पास स्विफ्ट गाड़ी है और आपकी की इस तरीके से दिखती है, ऐसी है कुछ की, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको इस की को लगाना है यहाँ पे। उसके बाद आपको इग्निशन ऑन करना है, इग्निशन ऑफ करना है, और ये जो अलार्म बटन है इसको 1 2 3 4 और 5th बार इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। इससे क्या है कि आपका जो थेफ्ट लॉक है वो एक्टिवेट हो गया है। और इसको डीएक्टिवेट करने के लिए सेम यही प्रोसेस है। दोबारा से इग्निशन में चाबी लगानी है, ऑन करना है, ऑफ करना है, 4 बार अलार्म बटन को दबाना है और 5th बार इसको लॉन्ग प्रेस करना है, तो ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। थैंक यू सो मच।